तुमने सुना होगा जब हमें छींक आती है तो हमें कोई याद कर रहा होता है, क्या पता शायद वो। लेकिन एक सेकंड, तुम्हारे तो कोई सेटिंग है ही नहीं। ये प्रथा पुराने जमाने से चली आ रही है, लेकिन ये सिर्फ एक मिथ है। तो फिर सच्चाई क्या है? मुझे क्या पता, मुझसे पूछता रहे। तो देखो, अकॉर्डिंग टू साइंस, जब हमारे नाक में धूल, पोल्यूशन या फिर बैक्टीरिया अंदर जाता है और हमारे नाक में जब जलन होता है तो शरीर इन सब को बाहर निकालने के लिए छींक मारता है। तो अगली बार जब तुम छींक मारो और कोई ऐसा बोले तो ये वीडियो उसके मुंह पे फेंक के मारना। लेकिन एक सेकंड, फादर साहब से बच के रहना, नहीं तो जो तुम्हारी कुटाई होगी। This is you, this is me.